हेलो दोस्तों, आज मैं सिखाऊंगा आपको फायर अलार्म सिस्टम के फॉल्ट के बारे में। इसमें एक स्मोक डिटेक्टर हमारा ताकि वर्क नहीं कर रहा, वो उसको ठीक करना है हमें। अब ये हमारा लूप नंबर 13 है, डिटेक्टर नंबर 213, ये देख रख सकते हैं आप स्क्रीन पर। अब इसको हमें ठीक करना है। अब मैं वहाँ जाऊँगा स्मोक डिटेक्टर के पास। इसको 213 नंबर था, वो काम नहीं कर रहा था, मैंने चेंज करके नवा लगा दिया है। अब मैं मशीन ऑफ़ करके गया, तब मैंने आकर ऑन करी। अब ये हमारी प्रॉब्लम ठीक हो गई है।